لبيك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك اے رہا مسجد وہ رہا گئی مسجد لبيك لبيك آپ یہاں پہ نماز بھی پڑھے تھے کتنا ٹائم پہلے ہم 40 کے جی 40 برس کا اچھا آپ پانی اگر آ گیا تو پھر یہ ڈوب جائے گا ہے نا کچھ تو ہو نہیں سکتا اس کے بعد تو لوگوں کو آنا چاہیے اچھا سانپ بھی ہے اندر میں آج میں سن رہا تھا آواز میں اپنی آنکھوں سے زیارت کیا ہوں صحیح بات ہے اللہ بہت بڑا احسان ہے میں خوش نصیب ہوں جو ہمارے ماں بہن بہت دور دور سے آ رہے ہیں لوگ ابھی تو کچھ بھی نہیں ہے ہوگا صحیح بات ہے السلام علیکم نمستے ست سری اکال گائز ویلکم بیک ٹو دی نیو بلاگ گائز ابھی ہم لوگ جا رہے ہیں رجولی رجولی جانے کا مقصد یہ ہے گائز کہ رجولی کے پاس ہردیا ڈیم ہے ٹھیک ہے نا تو اس ڈیم میں جو ہے ایک بہت ہی پرانی مسجد جو تھی اس ڈیم میں ڈوبی ہوئی تھی تو وہ پانی جو ہے نا سوکھ گیا اس ڈیم کا جس کے وجہ سے نا وہ مسجد جو دکھنے لگا ہے اسی مسجد کو ہم لوگ جو ہے دیکھنے جا رہے ہیں میرے ساتھ میرا دو بچپن کا دوست ہے مسٹر خان ہائی کر دو اور ادھر آفتاب ہائی کر بھائی اور یہاں پہ ہمارے مہاتما جی ان کو بھی بڑا مطلب ایک یہ ہوا کہ ہم بھی دیکھنا چاہتے ہیں تو ہم لوگ ان کو بھی لے کے چل رہے ہیں کیونکہ ان کو بھی من تھا بہت زیادہ کہ کس طرح کا مسجد ہے تو یہ بھی چل رہے ہیں ہم لوگوں کے ساتھ دیکھنے کے لیے اور یہاں اپنے بڑے بھائی عباس بھائی تھے اپنے تو ہم لوگ جو ہے ابھی اپنے گاؤں سے نکلے ہیں ابھی میں پورے ڈیٹیل میں آپ لوگوں کو مسجد دکھاؤں گا بتاؤں گا اور کیا سچ ہے وہ سب بھی آپ کو اس ویڈیو میں دیکھنے کو ملے گا تو ویڈیو میں بنے رہنا آپ لوگ ٹھیک ہے آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئے نا تو ویڈیو کو لائک کرنا کمنٹ کرنا اور جو میرے چینل پہ نئے ہوں پلیز چینل کو سبسکرائب کرنا کہ گائز اس سال جو ہے نا اپنے گووند پور علاقے میں اپنے نوادا ڈسٹرکٹ گووند پور ایریا رجولی اس سائڈ علاقے میں نا بارش ہوا ہی نہیں ہے تو اس سے کسان لوگ تو بہت زیادہ پریشانی تھے اور جتنا جو بھی ندی تالاب ڈیم میں جو پانی تھا نا وہ سب سوکھ گیا اور سوکھ جانے کے کارن جو ہے نا یہ جو مسجد تھا نا جو پانی میں ڈوب چکا تھا ایک زمانہ میں جو یہ پانی میں ڈوبا ہوا تھا تو یہ پانی جب سوکھا تو پانی سوکھ جانے سے نا یہ مسجد جو ہے نا پورا دکھنے لگا لوگوں کو ہے نا مہاتما جی ہے نا پانی میں پہلے ڈوبا ہوا تھا تب گنبد دکھائی پڑتا تھا اس کے بعد جب پانی سوکھا تو پورا مسجد نظر آنے لگا ہے جی پورا مسجد گائز نظر آنے لگا ہے ابھی ہم لوگ جسٹ نوادا پہنچ گئے ہیں تو جیسے ہی ہم لوگ پہنچتے ہیں آگے آپ لوگوں کو پورا مسجد جو ہے آپ لوگوں کو دکھائے گے پورا ایکسپیرینس آپ لوگ کے ساتھ جو ہے نا شیئر کرے گے تو آپ لوگ پلیز ویڈیو میں بنے رہنا اور جو میرے چینل پہ نئے ہوں پہلی بار آئے ہو نا پلیز چینل کو سبسکرائب کر کے اس فیملی کا حصہ بن جانا کیونکہ میں اسی طرح کی ویڈیوز اپلوڈ کرتے رہتا ہوں نوادا ڈسٹرکٹ سے ریلیٹڈ نیوز جو ہے میں اپنے یوٹیوب چینل پہ اپنے یوٹیوب چینل پہ بلاگ کے مادھیم سے دیتے رہتا ہوں گائز آپ لوگ کو یہاں پہ آ جانا ہے دیکھو گائز ایک دم آپ لوگ جنگل کے طرف میں آ جانا یہاں سے دیکھو ایک پانی کا ٹینکی وینکی ہے تو یہاں سے آپ لوگوں کو اندر جانا ہے دیکھ لو آپ لوگ راستہ یہ ایک آگے چلا گیا آپ لوگ کو ادھر نہیں ادھر جانا ہے یہ فلوریا ڈیم کا راستہ ہے ٹھیک ہے نا تو آپ لوگ کو جو ہے اسی سائڈ میں آنا ہے یہ ایک دم راستہ جو ہے سیدھا فلوریا ڈیم چلا گیا جنگل کے بیچ سے ہم لوگ جا رہے ہیں اور ویو گئے زبردست آ رہا آپ لوگ کو ہم دکھاتے ایک دم سامنے جنگل اور پورا ہرا بھرا ایک دم کیسا لگ رہا آفتاب جنگل مہاتما جی کیسا لگ رہا مہاتما جی بزی ہے ویو میں مہاتما جی کیسا لگ رہا بہت سندر ایکچولی ونڈو بہت امپورٹنٹ ہے اچھا اے رہا مسجد وہ رہا گائز مسجد وہ دیکھو زبردست ہے گائز زبردست ہے وہ رہا مسجد کافی لوگ وہاں پہ ہے آپ لوگ کو دکھ رہا ہوگا وہ رہا مسجد ہم لوگ کو وہیں پہ جانا ہے تو ویڈیو میں آپ لوگ بنے رہنا گائز میں آپ لوگوں کو پورا ڈیٹیل میں دکھاؤں گا بتاؤں گا جتنا ہو سکے گا انفارمیشن میں آپ لوگوں کو دوں گا دیکھو وہاں پہ سب مسجد ہے بہت سارے لوگ ہیں میں لوگوں کو یہی اپیل کروں گا گائز گووند پور اور نوادا ڈسٹرکٹ کے کہ جب تک پانی مطلب سوکھا ہوا ہے تو آپ لوگ آ کے دیکھ سکتے ہو ورنہ ایک بار پانی بھر جائے گا تو مشکل ہے پھر ہاں مطلب جیسے جیسے لوگوں کو پتا چل رہا ہے نا لوگ یہاں پہ آ رہے ہیں تو ابھی ہم لوگ چلتے ہیں مسجد کے پاس اور پھر جو ہے آپ لوگ کو سامنے سے دکھاتے ہیں کہ کیسا ہے مسجد لوگ جو ہے نا گائز دور دور سے آ رہے ہیں مسجد دیکھنے کے لیے کیسا لگا باجی مسجد دیکھ کے اچھا لگا کہاں سے پتا چلا تھا ہاں او یہیں پہ ہوا ہے تو یہیں پہ پتا چلا تو آپ لوگ آئے ہیں یہاں پہ مسجد دیکھنے کے لیے اچھا لگا دیکھ کے تو لوگوں کو کیا بولنا چاہتے ہیں جو لوگ آس پاس میرے ان کو آنا ہونا چاہیے کہ نہیں
है ना, इसलिए कि जब तक पानी नहीं है तब तक हम लोग देख पा रहे हैं, है ना, और जैसे पानी अगर आ गया तो फिर ये डूब जाएगा, है ना, कुछ तो हो नहीं सकता उसके बाद, तो लोगों को आना चाहिए। अच्छा, सांप भी है अंदर में। अच्छा ठीक है, वहाँ पे जाके हम पूरा देखते हैं। ठीक गाइज, वो देखो मस्जिद जो है ना, वहाँ पे हम लोगों को काफी चलना होगा। गाइज यहाँ मैं सबसे फीडबैक ले रहा था, सबसे पूछ रहा था कि लोग कहाँ से आए हैं एंड उनको कैसा लगा यहाँ पे आके, क्या मैसेज देना चाहते हैं लोगों को। गाइज जेंट्स तो जेंट्स, बहुत सारी लेडीज लोग भी आ रही है इस मस्जिद को देखने के लिए, तो ज्यादा से ज्यादा लोग आए मस्जिद को देखने के लिए। देख अल्लाह का घर, अल्लाह का घर कोई नहीं तोड़ सकता। सही बात है गाइज, अंदर में ना सांप भी है। हाँ सांप है, लोगों का कहना है, तो सब कुछ हम लोग आपको दिखाएंगे, वीडियो में बने रहना। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, और सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट चीज गाइस कि मैं आपको पूरा डिटेल में दिखाऊंगा बताऊंगा, ठीक है ना। और लोग जो है ना एकदम बहुत ज्यादा पहुंच रहे इस मस्जिद को देखने के लिए, तो लोगों से मेरा यही अपील है कि आप लोग भी आए, क्योंकि जैसी पानी आएगा गाइस मस्जिद फिर से डूब जाएगा। तो मैं अपने मुसलमान भाइयों से यही अपील करता हूँ कि आप लोग प्लीज एक बार आए, एक बार आके इस मस्जिद को देखें। जब से ये डैम बना था ना तब से पानी था, बट मुश्ताक भाई का बोलना था कि आज से 5-6 साल पहले जो है ना कुछ पानी कम हुआ था, तो कुछ पानी कम होने से ना मस्जिद का कुछ हिस्सा दिख रहा था, ज़्यादा दिख रहा था। ऐसे नॉर्मली जो है ना वो गुंबद दिखता था ऊपर का, बट इस साल ऐसा हुआ ना 2022 में अल्लाह का करिश्मा कि पूरा ये जो डैम है फुलवरिया डैम, ये पूरा डैम जो है ना सूख चुका है, और सूखने के कारण ये पूरा मस्जिद जो है ना सामने आ गया है, ये पूरा मस्जिद दिख रहा है, तो ये बहुत बड़ा बात है। माशाल्लाह कितना ज्यादा खूबसूरत लग रहा है देखो आप लोग। एक लक लबैक इनल हमद व निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक लबैक अल्लाहुम्मा लबैक लबैक। गाइस अभी हम लोग जस्ट मस्जिद के करीब में पहुंच गए हैं, बहुत ही खूबसूरत लग रहा है, और अंदर जाके भी आप लोग को दिखाएंगे कि किस तरह से मस्जिद जो है अंदर से है, किस हाल में है। और अभी हम लोग चलते हैं मस्जिद के अंदर, मस्जिद पूरा दिखाएंगे आपको, और बहुत ही पुरानी मस्जिद है गाइज। यहाँ पे भी मस्जिद का ये शायद गेट है, ये कुछ मस्जिद का ही हिस्सा था गाइज यहाँ पे, ये देखो आप लोग, तो टूट चुका है ये, समझे ना आप लोग, ये टूट गया है, ये भी मस्जिद का ही हिस्सा था। लोग चलते हैं मस्जिद के अंदर और पूरा आप लोग को दिखाएंगे, तो वीडियो में बने रहना, स्किप मत करना। गाइज पानी जो है वो टेहना भर है, टेहना भर पानी है, इस तरफ थोड़ा कम भी है पानी, तो इधर ही से जाते क्योंकि उस साइड में थोड़ा ज़्यादा था, और इधर पे थोड़ा कम है पानी, ठीक है ना। आवाज़ भाई आराम से, ये हमारे आवाज़ भाई, और यहाँ महात्मा जी जो है ये भी इतने बुज़ुर्ग हो के आए हैं इस मस्जिद को देखने के लिए, तो बहुत बड़ी बात है कि हमारे महात्मा जी आए हैं। फाइनली जो है ना मस्जिद के पास पहुँच गया है, ये रहा वो मस्जिद। कैसा लगा भाई जान आके, कहाँ से आए आप लोग, नाम आपका? अच्छा कैसा लगा आके? बहुत अच्छा लगा। तो लोगों को क्या अपील करना चाहते हैं, है ना, ज़्यादा संख्या में लोग आके देखे, क्योंकि अगर पानी फिर से आ जाएगा तो मुमकिन नहीं है देखना, तो फिर कहाँ से, क्योंकि और भी लोग चलते हैं अंदर, आप लोग अंदर से दिखाते हैं पूरा मस्जिद। अगर ये कोई सीमेंट पे बनाया हुआ मस्जिद नहीं है, ठीक है ना, ये कोई सीमेंट पे बनाया हुआ मस्जिद नहीं है, क्योंकि ये इस दौर का मस्जिद नहीं है। आप लोग देखो और गुंबद देखो गाइस, कितना खूबसूरत सा गुंबद है, आप लोग देखो ऊपर का कुछ ऐसे ही पड़ा हुआ है, और कोई छड़बड़ का यहाँ पे काम नहीं किया गया था, सिर्फ ईटा है और बालू होगा, और इसको ये पता नहीं ये क्या गारा वारा पे बनता था ना, गारा पे पहले बनता था पहले के दौर में, तो ये मस्जिद को ना गारे पे ही बनाया गया है। और एक अब सोचने वाला बात है कि 100 ईयर हो गया इसको बने हुए, और अभी तक ऐसे ही ऐसे ही, वरना हम लोग घर बनाते हैं 20-40 साल में क्या हो, सीमेंट गिर रहा, छड़ गिर रहा, उधर से छत लटक जा रहा, डैम हो जा रहा, पर देखिए ये पानी में रहने के बावजूद ये हाल है। उधर से ये देखो, इसको मिंबर बोलते हैं, ये जो ये मिंबर है गाइस, यहाँ पे खड़ा होकर ना खुतबा दिया जाता है, और इस जगह में नमाज पढ़ा जाता था। देखिए गाइस यहाँ पे एक सांप भी है, ठीक है ना, अब हम लोग इसको यहाँ पे ना एक सांप है, हम लोग इसको छेड़छाड़ ज़्यादा नहीं करेंगे, और कोशिश करेंगे कि ज़्यादा छेड़छाड़ करें भी नहीं, तो हम लोग यहाँ से बाहर चलते हैं, ठीक है ना। तो वीडियो में आप लोग बने रहना, आई होप आप लोगों को आज का ये ब्लॉग है, ये वीडियो जो है ना बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, तो प्लीज़ आप लोग इस वीडियो को लाइक कमेंट करना दिल खोल के, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, ताकि ये मुसलमान भाइयों तक पहुँच सके वीडियो, और लोग जो है ना यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा आए। मैं तो यही गुजारिश करूँगा कि कम से कम लोग यहाँ पे ना ज़्यादा से ज़्यादा आए और इस मस्जिद का ज़्यारत करें, क्योंकि एक बार जब पानी जो है यहाँ से
पानी जब यहाँ पे आ जाएगा तो ये मस्जिद फिर से डूब जाएगा, तो पता नहीं फिर कितना साल के बाद फिर ये मौका मिलेगा। तो ये मौका हम लोगों को मिला है, तो प्लीज आप लोग यहाँ पे आके इस मस्जिद का ज़ियारत करें। और अभी हम लोगों को अभी हम आप लोगों को पूरा मस्जिद जो है ना डिटेल में चारों तरफ से दिखाएंगे, तो वीडियो में बने रहना। और बाहर और ये देखो ऊपर का गाइस, बहुत ही जबरदस्त नक्काशी किया गया, बहुत ही खूबसूरती से ये गुंबद को बनाया गया। मेरे ख्याल से गुंबद ऊपर तक भीगा हुआ था ना। एक लक लबैक इन्नल हमद व निअमत लक वल मुल्क। गाइस ये देखे, ये इस मस्जिद का गेट है, ठीक है ना। ये सब देखे, ये सब जो है मस्जिद का गेट है। लबैक इन्नल हमद व निअमत। गाइज मैं आप लोगों को बहुत ही खास आदमी से मिला रहा हूँ, लोगों का ऐसा कहना और अंकल का भी ऐसा कहना है ना कि इन्होंने इस मस्जिद में नमाज अदा की है, नमाज पढ़ा है। तो अभी हम लोग इनसे मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम अंकल? हमारा नाम मुश्ताक है। मुश्ताक है। तो आप यहाँ पे नमाज उमाज भी पढ़े थे कितना टाइम पहले? हम 40 के जी, 40 बरस का। अच्छा आप जी जी, तो इसमें आप किस उम्र में नमाज पढ़े थे? 40 के 45 है रखी ना जी, 40-45 साल पहले नमाज पढ़े। आप वहाँ पे नमाज पढ़े थे? हमारे घर थे भाई। ओ, यहीं पे घर था जी, तो यहाँ पे जो घर था तो फिर आप लोगों को कहीं पे और सेट कर दिया गया? हल्दिया। अच्छा यहाँ से आप लोग को बोला गया कि हल्दिया सेट हो जाइए आप लोग, है ना। पहले से मस्जिद थी आपको पहले पता, जब नहीं दिखता तो पहले पता। हाँ, तो ये मस्जिद को जैसे बनाया उनाया किन किन लोगों ने? देखिए हमारे अच्छा सर, मतलब पुराने दौर के लोगों ने जो है मुसलमान ही का है ना। यहां इतना बड़ा गांव जगह था, पुरानी बस्ती थी, जगह 70 गांव की। अच्छा इस जगह पे पूरा 70 गांव का 70 को घर हम लोग के इलाके 70 को घर घर थे। अच्छा गांव नहीं 70 को घर। तो आप लोगों का अच्छा समझिए जी जी। और ऊपर बात देखिए 30 घर था सिंगर मुसलमान का। अच्छा समझिए कि 35 घर का देखिए वो बस्ती दिखा रहे हैं। अच्छा निवास। अच्छा गांव नारी। अच्छा अच्छा हाँ हाँ जी हमारे। अच्छा तो आप इसमें नमाज अदा की? हाँ जी। तो उसके बाद फिर जब डैम बन गया तो फिर आप लोग को शिफ्ट कर दिया गया दूसरा जगह? हल्दिया चलिए सब पानी में डूब गया भाई साहब, है ना। ये एक साल नहीं डूबा, दूसरा साल में एकदम जलाशल हो गया, पूरा जल गया। हाँ एकदम खाली मीनार दिखाते थे पूरा, है ना, दीवार देखा। अच्छा इन साल समझिए 3 महीना। अच्छा खाली तो ये जब से डैम बना है तब से ये पहला बार है ना? दो मरतबा। अच्छा दो बार, एक मरतबा आप हुआ था। अच्छा और करवाजे झपा है तो एक मरतबा जो और हुआ था वो कब हुआ था? वो आज समझिए कि 5 बरस के पहले। 5 बरस पहले, पहले उस टाइम पे इतना सोशल मीडिया का भी दौर नहीं था, नहीं था, तो लोगों को पता भी नहीं चला था। अभी जो खुला है भाई साहब पूरा खुला, तो पिछला बार जो खुला था इतना नहीं आया था, कम नहीं हुआ था पानी? बहुत कम। अच्छा थोड़ा कम हुआ था, दुआरी दिखाते थे। अच्छा के पानी तो इस बार ऐसा हुआ कि खाली पूरा मैदान बन गया, मैदान बना। ये अल्लाह का करिश्मा ही है ना, इतना लोग, ये अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है जी, दिखा रहा है बहुत बड़ा मेहमान, बहुत खुशी दिखा रहे हैं बहुत लोग, इतना जो आज हम लोगों को ऐसा मस्जिद को जियारत करने का मौका मिला है, मिला है। और ये काफी तादाद में लोग यहाँ पे आ रहे हैं, बहुत जोर शोर से, मतलब कि ये वीडियो जो है वायरल हो रहा है। सही बात है। और ये अल्लाह की कुदरत है, जो इंसान जो घर बनाता है 50 साल 60 साल में स्पैर होता है टूट जाता है, पर ये अल्लाह की कुदरत देखिए कि मतलब ये पानी था डूबा हुआ था, और अल्लाह की कुदरत देखिए जो आज भी कायम है, ये अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है। आज हम लोगों का जो है ईमान एकदम बिल्कुल ताजा हो चुका है, रोमा शहर जाता है। ये अल्लाह की कुदरत है जो आप देख देख रहे हैं अपनी आंखों से। आज मैं सुन रहा था, आज मैं अपनी आंखों से ज़ियारत किया हूँ। सही बात है, अल्लाह बहुत बड़ा एहसान है, मैं खुश नसीब हूँ। खुश नसीब हो गया जो हमारे माँ बहन बहुत दूर दूर से आ रहे हैं लोग, अभी तो कुछ भी नहीं है, अभी तो जैसे जैसे हाँ मेन चीज ये है, बहुत ज्यादा ही मेन चीज एक बहुत ज्यादा उमड़ने वाला भीड़ है। हाँ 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 बिल्कुल, अल्लाह की कुदरत है, अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है कि हमको मौका मिला है ऐसा ज़ियारत, और लोगों को आना चाहिए। जिंदगी में फ्यूचर में मैं पहली बार ऐसा ज़ियारत किया हूँ कि 150 साल 160 साल कोई 600 साल बिल्कुल बिल्कुल, तो अल्लाह ही दिल का हाल जान रहा है, कब से कायम है, लब में था जो आज भी कायम है। हम लोग जो घर बनाते कितना दिन चलता है, 60 साल 65 साल में गिर जाता है। जी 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 जी, सीमेंट का भी नहीं बना हुआ, अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है जो आज मुझे दो वक्त दो रिकात नमाज शुक्राना अदा करने का मौका मिला, और मैं फजर का नमाज भी पढ़ता हूँ, और आज बहुत सारे हमारी माँ बहनें भी आ रही हैं यहाँ पे। हाँ चलो
कहाँ से आ रहे भाई तुम लोग? इधर इस कहाँ पे गांव है? बगल में ही है। तो ये मस्जिद कब से है यहाँ पे, कुछ पता है? जब फिर भी पानी पानी ये सब में भी रहता था, पानी इधर पूरा गांव तक भी रहता था। अच्छा, भरा हुआ? हाँ। तो ये इस बार बारिश ना होने के बाद पूरा मस्जिद निकल गया है ना। तो पहले भी तुम लोग देखते थे कि थोड़ा थोड़ा मस्जिद दिखता था, थोड़ा मीनार दिखता था है ना। आई होप गाइज आप लोगों को ये मस्जिद जो है मैंने पूरा दिखा दिया है। एंड मैं लोगों से यही अपील कर रहा हूँ शुरू से और अभी भी करूंगा कि ज्यादा से ज्यादा लोग आके इस मस्जिद को जो है देखे, इस मस्जिद का ज्यारत करे। क्योंकि एक बार जब गाइज इस डैम में पानी भर जाएगा ना तो बहुत मुश्किल हो जाएगा इस मस्जिद को देखना, फिर वो थोड़ा सा मीनार गुम्बद वो सब ही दिखेगा हम लोगों को। तो जब तक जो है ना ये पानी जो है सूखा हुआ है तब तक हम लोग आके इस मस्जिद का ज्यारत कर सकते हैं और ज्यारत कर सकते हैं। होप यू गाइज इंजॉय दिस वीडियो। इफ यू लाइक माई वीडियोज गाइज देन सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल। प्लीज सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें, मैं इसी तरह का वीडियोज डालता रहता हूँ। तो प्लीज मेरे को सपोर्ट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच। अस्सलाम वालेकुम।